हेलो फ्रेंड्स, फिर से आ गए नया ब्लॉग लेके। ये जो आप लोगों को दिखाई दे रहा है ये है बारिश में बर्फ़ के टुकड़े पड़ती है, तो इसे हम लोग कहते हैं हिल। तो बहुत सारा हिल जमा हुई है मेरे नेट जाल के ऊपर। इसे हम लोग उठा कर ले जाती है घर पे। ले जाने के बाद देख लो ये कैसा हुआ है, बहुत सारा हिल पड़ी है।